जब छोटे महाराज सो गए तो उनको एकदम आराम से और प्यार से बेड पर सुलाया गया। सर्दी न लगे इसलिए कंबल का भी इंतजाम किया गया। पापा ने गेट को इस तरह से बंद किया कि कहीं से भी चूं चा की आवाज ना हो। छोटे महाराज को सोते वक्त शोर बिल्कुल भी पसंद नहीं। जब पापा ने कोल्ड ड्रिंक का केन खोला तो हल्की सी आवाज हुई। पापा के चेहरे पर पसीना आने लगा, लेकिन छोटे साहब ने कुछ ज्यादा प्रतिक्रिया ना दिखाते हुए छोटा सा अलार्म दिया। पापा ने सोचा, यार कब से मोबाइल स्विच ऑफ है, अभी इसे ऑन करके मैसेज चेक कर लेता हूँ। लेकिन मोबाइल की वॉल्यूम फुल थी। पापा ने झट से कम कर लिया था, लेकिन अब कोई फायदा नहीं था। छोटे महाराज ने भी अपना वॉल्यूम फुल कर दिया था। साहब की मम्मी बाहर गई हुई थी। क्या तू थोड़ी देर आराम से नहीं सो सकता है?